जी हाँ, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो के अंदर आपको बताया था, जो कि आपने हमारा सिटी वर्ड 2022 मॉडल की देखी ब्लैक कलर के अंदर, कि हम नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे आपके लिए 2022 मॉडल और 2021 मॉडल दोनों का मेजर कंपेरिजन। तो सबसे जो पहले आप देखें तो 2022 का जो स्टिकर है बहुत ही खूबसूरत है। रेड कलर के अंदर इसकी ग्रेस अपनी थी, लेकिन ब्लैक कलर के अंदर जो इसकी ग्रेस है वो अपने ही नेक्स्ट लेवल के ऊपर है। खैर 2021 मॉडल भी बहुत अच्छा है, लेकिन जाहिर सी बात है जब नया स्टिकर आ जाए तो पुराना चाहे जितना भी अच्छा हो वो थोड़ा सा हल्का लगना शुरू होता है। और जो नया वाला वो हमें अच्छा क्योंकि आगे वही चला था पूरे साल में, तो हमें वही सबसे ज़्यादा बेहतर लगता है कि यार ये नया स्टिकर आया तो यही सबसे ज़्यादा फील होता है। खैर अगर आप इन दोनों के मेजर चेंजेस की तरफ देखें तो सबसे मेजर चेंज है जो कि इसके स्टिकर के अंदर है। इसका स्टिकर कंपनी ने चेंज किया, जो कि एज यूजुअल हर साल चेंज होता है और आगे नया स्टिकर आता है। इसके साथ साथ कंपनी ने जो बताया वो ये बताया हुआ है कि इसके जो इंजन के अंदर है वो मेजर चेंजेस की हुई हैं। मेजर चेंजेस किस हवाले से की हैं, जो कुछ क्लेम से जो कि इस बाइक के अंदर आ रहे थे, जैसे कनेक्टिंग रॉड था, केम गाड़ी की आवाज़ आ जाती थी, और इस तरह के कुछ जो क्लेम से जो बाइक के अंदर काफ़ी ज़्यादा देखने को मिले थे। कंपनी ने जो सिटी वर्ड 2022 मॉडल है उसके अंदर उसको ठीक किया है बेहतर करके, और जो कंपनी ने क्लेम किया वो यही क्लेम किया है कि जो इशू इसके अंदर आए थे उनको रिजॉल्व करके हमने इस इंजन के अंदर परफेक्ट कर दिया है। यानी कि कंपनी के मुताबिक ये बाइक जो है ये परफेक्शन के बिल्कुल करीब है। और इसके साथ ही जो कंपनी ने क्लेम किया है कि इसके साउंड के अंदर जो आप 125 जिस वजह से ख़रीदते हैं, जो साउंड की वजह से उसकी बारीकी जो है वो उसके अंदर देखी जा सकती है। खैर अभी हम इन बाइक को वीडियो के लास्ट में स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करके इनका साउंड दिखाएंगे आपको। लेकिन उससे पहले अगर आप नॉर्मली देखें, कंपनी ने इसको बताया कि इसके अंदर जो फिज़िकल है वो 56 चेंजेस आई हैं, लेकिन फिजिकली 56 चेंजेस नज़र नहीं आ रही। उनमें से कुछ चेंजेस हैं वो तो इसके अंदर हुए हैं चेसिस के ऊपर, और कुछ चेंजेस जो है वो इसके यहाँ पर हुई हैं। ये जो पहले लोहे का आता था, अब कंपनी ने ये प्लास्टिक का कर दिया है, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पर जो इसकी वायरिंग थी उस वायरिंग को सारा छुपा दिया है, जिसकी करंट की कॉल होती थी वो सारी छुपी हुई है। इसके साथ साथ अगर आप इसका ये जो है एक जो बाइक का वो देखेंगे तो इसकी मोटाई इन्होंने कंपनी ने इम्प्रूव की है। इसके अलावा जो इसके कार्बन है इसके अंदर चेंजेस की हुई है, वो चेंजेस क्यों किए हैं, वो चेंजेस इसलिए की गई हैं क्योंकि इंजन के लिए जो चेंजेस किए हैं तो बाइक जो है वो इसके मुकाबले में प्रॉपर परफॉर्म है, जिससे कि फ्यूल एवरेज भी इम्प्रूव होगी और साथ साथ इसकी जो है जो आपकी स्पीड है और पिक है वो भी इम्प्रूव होगी। जैसे कि आपने देखा ये है होंडा CG15 2021 मॉडल। इसका स्टिकर बहुत खूबसूरत था। इसके अंदर काफ़ी इशूज़ आ रहे थे जो कि कंपनी ने इसके अंदर रिजॉल्व किए हैं। वो दिखाने के लिए हमें ये इंजन खोलना पड़ेगा। इंजन खोल के फिर हमें दिखाना पड़ेगा इसके अंदर चेंजेस क्या हुई हैं। वो चेंजेस के कनेक्टिंग रॉड के अंदर, कैम गाड़ी के अंदर, और इसी तरह इसकी जो है इंटरनल इसकी चेंजिंग हुई है। इन फ्यूचर अगर कंपनी हमें किसी ट्रायल में बुलाती है दिखाने के लिए तो हम उसमें आपको जो चेंजिंग हुई होंगी वो ज़रूर दिखाएंगे। तो अभी अगर आप इसको देखें मीटर जो है वो इसका बिल्कुल सेम है, दोनों बाइक का इंजन और मीटर बिल्कुल सेम है। जो साइड मिरर्स हैं उनकी भी जो प्लेसमेंट है वो बिल्कुल सेम है, सीट भी बिल्कुल सेम है। और हाँ, अभी आपने बाइक देखी होगी पीछे, इसका रिव्यू भी आ चुका है। अगर आपने वो रिव्यू देखना है तो अभी ऊपर बैनर आएगा, पॉपअप बैनर, वहाँ पे क्लिक करें तो आप इसकी वीडियो में भी पहुँच जाएंगे और उसके में जो मेजर चेंजिंग आई वो भी आप देख सकते हैं। तो अभी जो आप लोगों के लिए सिर्फ इस बाइक का जो कि अभी कंपनी से आई है अभी तक उसका शापर भी नहीं उतरा था, सिर्फ आप लोगों को इसका स्टैम्प टेस्ट करवाने के लिए इसका शापर उतारा गया है, ठीक है। अभी अब्दुलरहमान भाई इसको स्टार्ट करेंगे। होंडा CG15 2021 मॉडल।
CG125 2021 मॉडल का। क्या आपने देखा होंडा CG125 2021 मॉडल का साउंड, अभी हम आपको दिखाने लगे हैं होंडा CG125 2022 मॉडल का साउंड टेस्ट। उसके लिए भी इसको अनरैप करेंगे हम, ठीक है। ये अनरैप करके तो फिर हम इसको स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करके आपको दिखाएंगे इसका साउंड टेस्ट। और आप लोग इसको बताइएगा कि आप लोगों को कौन सा साउंड में डिफरेंस फील हुआ। फर्स्ट टाइम अनबॉक्सिंग सिर्फ आप लोगों के लिए। ये देखिए जनाब क्या शाइन है, कमाल की शाइन। जनाब जैसे कि हमने देखा होंडा CG125 2021 मॉडल और 2022 मॉडल दोनों का साउंड टेस्ट अब्दुलरहमान भाई ने हमें स्टार्ट करके दिखाया। इधर भाई बस पास खड़े देख रहे थे। तो खैर ये थी आज की वीडियो। आप लोगों के दिनों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।